हेलो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि उषा का स्टैंड फैन है जो कि दोस्तों सही से चल नहीं रहा है। तो दोस्तों चलिए इसको लगा करके चेक कर लेते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि फैन जो है सिर्फ हमिंग कर रहा है, लेकिन दोस्तों चल नहीं रहा और दोस्तों थोड़ा ही चल रहा है। तो दोस्तों इसका फुल वीडियो